आज के इस वीडियो क्लिप में हम लोग बात करेंगे जामन की अफादियत के बारे में जामन जो है वो एक ऐसा फल है जिससे हर कोई वाकिफ़ है और फौायद के लिहाज से अगर देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा आला जो है ये फल है जो कि बेशुमार बेशुमारज़ा से भरपूर होता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के लिए फलों और सब्जियों की सूरत में जो नेमतें अता फरमाई हैं उनकी एक बड़ी ख़ूबी ये है कि ये अपने मौसमी तकाज़ों के आयनादार होते हैं यानी मौसम के अतबार से ही हर पल यानी जिसकी हमारे जिसम को ज़रूरत होती है उसके मुताबिक हर मौसम के एतबार से लब उसको पैदा फरमा देते हैं और जामन जो है ये एक मशहूर आम दरख्त का फल है जो पेड़ से कदरे बड़ा होता है अप्रैल मई के महीनों में इसका फल जो है वो पुख्ता हो जाता है और लोग इसको बड़े शौक़ से खाते हैं और इसका जो है यानी ये, ये बहुत ज़्यादा देर के लिए ये फल जो है वो नहीं आता तो फिर जितनी भी देर के लिए आता है इसकी अफादियत जो है वो उससे भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए रंगत के अतबार से अगर बात करें तो इस फल का रंग जो होता है वो स्याह कदरे सुर्खी माइल होता है और टेस्ट जो है वो इसका ये कदरे शीरें लेकिन तुर्शी लिए हुए होता है हिंदुस्तान पाकिस्तान में हर जगह जो है ये पाया जाता है और बकसरत से इसको बागों में लगाया जाता है जामन का जो मिजाज है ये उज़लाती असाबी यानी सर्द खुश इसका मिजाज होता है तो चूँकि उजलाती असाबी मिजाज है तो ये दिल को तहरीक देता है आसाब को जो है वो तहलील करता है और जिगर को तस्किन देता है कीमियाई तौर पर ख़िलते सौदा को पैदा करके रतूबात को जिसम से कम कर देता है और जो ख़ून का कवाम होता है उसमें गाढ़ापन पैदा कर देता है और इसका जो बर रास्त ताल्लुक़ होता है वो कल पर होकर यानी हमारे दिल पर होकर गुर्दों के उजलाती पर्दों पर होता है जिसकी वजह से ये वो रतुबा जो पेशाब के ज़रिए से ख़ारिज होती रहती हैं वो कम होकर अतदाल पर आ जाती हैं जहाँ तक इसके ख्वास के बारे में बात करें तो ये रतूबात को जो है वो खुश करता है कापज है ख़ून को रोकता है और इसके अलावा खून की जो सा जोश होता है जो उसकी हरारत होती है ये उसको भी दूर कर देता है तो हरारत और सफ़रा जो है ये उसको तस्कीन देता है और बलग़म को दूर करता है यानी जितने भी असाबी मरीज़ हैं उनके लिए ये एक मकवी असर जो है वो गज़ा है जामन चूँके रतुबात को ख़ुश करने का ज़रिया बनता है इसलिए पुराने दस्तों और सोजिशी पखानों जिसके अंदर संग्रैनी जैसी खौफनाक तकलीफ़ भी शामिल है उसको भी ये बहुत ज़्यादा फ़ौरी तौर पर जो है वो फ़ायदा दे देता है इसके अलावा लेकोरिया और मर्दों में जो है वो जरियान और सिलसिले बोल यानी पेशाब के कतरे आना और बच्चों में बोल फिलफराश और अशोब चश्म के लिए जो है नहाय अली दर्जे की जो है वो दवा है इसके अलावा ये मेदा और आंतों में फाजिल जौन सी रतूबात होती हैं उनको खुश करता है उनको ख़ारिज करता है जिसकी वजह से ये भूख भी लगाता है और कुत हाजमा को भी ज़्यादा कर देता है और इस मकसद के लिए अमूमन जो है वो सरका जामन जो है वो उसको इस्तेमाल किया जाता है इसके अलावा मर्दों के मराज में जहाँ तक बात करें तो ये कुत बा के अंदर जो है वो इजाफा कर देता है ठीक है और ख़ून के जोश यानी ब्लड प्रेशर को भी दूर करता है इसके अलावा जामन जो है वो आपके चेहरे की रंगत को जो है वो भी निखारने के काम आता है एच बी लेवल जोन सा है ये इसको बेहतर बनाता है और जल्द और आँखों की सेहत को भी बेहतर करता है आपके मसूड़ों और दांतों को मजबूत करता है मसूड़ों से खून आने को जो है वो रोक देता है बॉडी के इन्फेक्शंस को दूर करता है और आपके दिल को भी सेहतमंद रखता है इसके अलावा वज़न जो है वो कम करने में भी मदद दे देता है तो जहाँ तक मैंने बात की कि इसका बिलफ़ेल असर कल्ब और उजलात पर होता है और लबलबा और गुर्दों के उजलाती पर्दों पर भी इसका असर पड़ता है इसलिए ये गुर्दों के फ़ेल को जो है वो दुरुस्त करते हैं और ज्यादस यानी डायबिटिक जैसी खौफनाक बीमारी जो है ये उसको जड़ से ख़त्म कर देता है ठीक है जी तो इसी तरह से इसके जो हैं वो बेशुमार मज़ीद भी इसके अंदर फ़वाद जो हैं वो पाए जाते हैं लेकिन खूस जो है ये जितने भी शुगर के मरीज़ होते हैं उनके लिए ये किसी नमत से जो है वो कम नहीं है और शुगर के मरीज़ों को जो है वो इसको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए और इस परपज़ के लिए इस मकसद के लिए मैं यहाँ पर एक नुस्ख़ा भी आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करती चलती हूँ कि मगज़ जामन और समंदर सोख हर्मल इसके अलावा इसके अंदर जो है वो तज ये तमाम तर जोन से अज्जा मैंने बताएं इनको हम वज़न ले लेना है और सब अद्विया का जो है वो सफ़ूफ तैयार कर लेना है और मरीज़ की उम्र और उसकी बीमारी के लिहाज से उसको दिन में तीन मरतबा वो ये इस्तेमाल करेगा तो इसका फ़ायदा क्या है कि ये जो ज्यादस है उसके लिए बेहद बेहद मुफ़द है और चंद ही दिनों के इस्तेमाल से जो यूरिन के अंदर यानी जो शुगर आती है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है ठीक है जी और जहाँ तक सिरका जामन का ताल्लुक है वो भी मुख्तिक किस्म के अमराज जिसके अंदर कै है दस्त है हैज़ा है बलग़मी खांसी है उसके लिए बेहद मुफीद है और भूख को जो है वो बढ़ा देता है तो इन फिर किसी वीडियो क्लिप के अंदर आप लोगों के साथ जो है वो सिरका जामन बनाने की तरकीब को भी जो है वो ज़रूर शेयर करूँगी मसूड़ों से खून आने की सूरत में जामन के पत्तों को पानी में जोश देकर इसमें थोड़ा सा जो है वो नमक भी शामिल कर लीजिए और इसके गरारे किए जाएँ तो ये मसूड़ों से खून आने के लिए बेहद जो है वो मुफीद होता है इसके अलावा जामन में चूँकि फ़ौलाद की मौजूदगी की वजह से जामन जो है वो खून के सुर्ख जरात की तादाद को जो है वो बढ़ा देता है तो ऐसे लोग जिनका एच पी लेवल कम है या जिनका हीमोग्लोबिन कम होता है उनके रेड ब्लड सेल्स कम होते हैं उनको जो है वो इस मौसम के अंदर जामन का ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए इन लोगों को जिस समय कहीं पर कोई ज़ख़म वग़ैरह हो, तो जामन का छिलका जो है इसको पाँच तोला ले लें ले और एक किलो पानी में जोश दे लें जब एक पाव पानी रह जाए तो छान कर इस नीम गर्म पानी से अगर ज़ख्मों को धोया जाए तो जखम जो है वो बहुत जल्द मुंदमिल हो जाते हैं ज़ख़म जो है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं ख्याल रखिए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दो में याद रखिए अल्लामक वरहल वबरकू